एक जापानीज आदमी इंसान से कुत्ता बनने के लिए 12 लाख रुपए खर्च कर दिए। ये क्या सुन रहा हूँ मैं? जी हाँ, सही सुना आपने। जापान के रहने वाले टोका नाम के आदमी ने इंसान से कुत्ता बनने के लिए और कुत्ते जैसे दिखने वाली कॉस्ट्यूम बनाने के लिए 12 लाख रुपए खर्च कर दिए। यही नहीं, अभी और सुनिए। उस कॉस्ट्यूम को बनाने वाली सैपेट वर्कशॉप नाम की कंपनी को पूरे 40 दिन तक टाइम लगा था इस कॉस्ट्यूम को बनाने के लिए। और वो अपनी इस एक्सपीरियंस को आई वॉन्ट टू बी एन एनिमल नाम की यूट्यूब चैनल पर शेयर करता था। टाइम्स ऑफ इंडिया के सूत्रों से पता चलता है कि टोको किसी दूसरे जानवर में परिवर्तन होना चाहता है। दोस्तों, कोई अगर आपको 12 लाख रुपया देके इंसान से कुत्ता बनाए तो क्या आप बनना चाहोगे? भाई साहब कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।